आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ Eno 3D 6050 GTX ग्राफिक कार्ड। मुझे ये 4 GB का फ्लिपकार्ट से मिला है। इसकी प्राइस मुझे 13,000 रुपया पड़ी है। आप देख सकते हैं इसके स्पेक्स। चलो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। पावर सप्लाई की इंफॉर्मेशन है और कुछ एक कार्ड है जो कि वारंटी डिटेल बताता है। ये मेन प्रोडक्ट की बात करें तो वो ये रहा। चलो इसे अनबॉक्स करते हैं।